जरा सोचो, अंधेरा छाया है, ट्रैफिक चुप है और तभी एक आवाज आती है। रम्म। वो आवाज किसी और की नहीं, BMW M5 की है। इस सॉलिड कार में ट्विन टर्बो V8 का इंजन है जो 600 प्लस हॉर्स पावर निकालता है। ये BMW 0 से 100 किलोमीटर पर आवर बस 3 सेकंड्स में भगा देता है। स्टीयरिंग पकड़ते ही लगता है जैसे तुम कोई रेस मूवी का हीरो बन गए हो। इसमें मिलता है अल्ट्रा प्रीमियम इंटीरियर, लेदर सीट्स, क्रेजी डिजिटल कॉकपिट और सब कुछ टच स्क्रीन। और भाई इसका एग्जॉस्ट साउंड, उफ, जहर एकदम। इंडिया में इसका प्राइस 2 करोड़ से स्टार्ट। So basically the M5 Comp is that car you don't just drive, you command it. It's giving CEO energy, main character vibes, and I'm faster than your feelings. Stay tuned for more cars.